आज ना मैं आपको एक ऐसी मील बता रहा हूँ, चाहे आप ऑफिस जाते हैं तो आप इसको कैरी कर सकते हैं, चाहे आप स्कूल जा रहे हैं तो भी इसको खा सकते हैं। वन ऑफ द बेस्ट मील है, हाई प्रोटीन रहेगी, फाइबर रहेगा, सब कुछ इसमें मिलने वाला है। और सबसे बढ़िया, कुकिंग की जरूरत ही नहीं है। क्या करना है, आधा कटोरी चना, थोड़े से पीनट, उसके साथ थोड़े से अनार के दाने। अगर आप ऑफिस में लेके जा रहे हो तो इसमें प्याज मत ऐड करना। अगर आप ब्रेकफास्ट में खा रहे हो तो इसमें प्याज, टमाटर, खीरा वगैरह ऐड करके इसको खा सकते हो। अगर आप ऑफिस में भी लेके जा रहे हो तो साथ में 100 ग्राम दही ऐड कर लेना। लमसम आपको इस मील से 22 से 25 ग्राम प्रोटीन मिल जाएगा। हाई प्रोटीन रहेगा, पूरे दिन एनर्जी रहेगी और बहुत सारे आपको न्यूट्रिशन मिलने वाले हैं। तो इस